तो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आई होप अच्छे ही होंगे। मैं भी अच्छा हूं। तो मेरे पीछे देख सकते हैं कि मेरा ड्यूक खड़ा है। तो उसका चेन का नॉइज बहुत ज़्यादा आ रहा है, तो उसका आज चेन लूप करने वाले हैं। तो ब्लॉग में देखिए दोस्तों, मेरा ड्यूक कितने प्यारी लग रहा है आगे से देखने से। तो इसका साइड से भी लुक दिखाते हैं आपको एक बार। देखिए दोस्तों, ये है चेन क्लीनर, रॉयल इनफील्ड का लाए हैं। चेन ल्यूब है, रोलोन कंपनी का है। और यह रॉयल इनफील्ड का चेन क्लीन है। और यह है डीजल से पहले साफ़ करेंगे अच्छा तरह से चेन को आपको सही से दिखाई नहीं दे रहा होगा, पूरा गंदा हो गया है। देखिए, ये पूरा गंदा हो गया है चेन। इसको आज खोल के इसको ल्यूब करेंगे। सुबह हमारे लिए वो वाला ब्रश साफ़ करने के लिए नहीं है, तो यही टूथपेस्ट ब्रश में हम साफ़ करेंगे अभी।